एक दिन एक अजीब सा आदमी पार्क में घूम रहा था। उसका चेहरा बिल्ली जैसा था। तभी सामने से एक और आदमी आया। उसका चेहरा कुत्ते जैसा था। दोनों एक दूसरे को देखकर हंस पड़े और बातें करने लगे। बिल्ली जैसा चेहरा वाला आदमी बोला, मुझे तो बस दूध मिल जाए तो दिन बन जाए। दूसरा आदमी बोला, और मुझे तो बस बिस्कुट दिख जाए, मैं दौड़ पड़ता हूँ। तभी पास से एक छोटा सा चूहा भागा और पहला आदमी उसके पीछे दौड़ पड़ा। दूसरा आदमी भी दौड़ा, लेकिन चूहे के पीछे नहीं, बिस्कुट की दुकान की तरफ। आखिर में दोनों टकराकर गिर गए और पूरा पार्क हंसने लगा। तभी एक बच्चा बोला, अरे मम्मी, ये लोग कार्टून से बाहर कैसे आ गए? दोनों एक दूसरे को देखकर बोले, शायद हम सच में कार्टून ही हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।